नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है फिर से मेरे YouTube चैनल में। आपका दोस्त सुहास यादव एक और बाइक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वीडियो लेके आया भाई। तो गाइस आज हम बात करने वाले हैं पैंटीना के बारे में। गाइस जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, आपको स्क्रीन में पैंटीना दिख रही होगी, इस तरीके से आज उसकी बात करने वाले हैं। तो गाइस आज इसके अंदर क्या दिक्कत आई, किस वजह से मैं इसकी वीडियो बना रहा हूँ और क्यों बना रहा हूँ, इस चीज में पूरा मैं आपको बताऊंगा, सारी की सारी बात बताऊंगा इसके अंदर। ठीक है भाई, तुम्हारी वीडियो में ऐसी बने रहे, बिल्कुल एंड तक देखें मेरी वीडियो को। यदि आपको आगे तक समझ आएगा इसके अंदर दिक्कत हुई जाती है। गाइस जो ये बाइक के जो ऑनर थे, इन्होंने कहीं मुश्किल से 10-12 दिन पहले इंजन का काम कराया था इसके अंदर। इंजन का काम कराने के बाद, ठीक है, इंजन का काम कराने के बाद वो 2 से 3 बार जा चुके उस मैकेनिक भाई के पास कि भाई उन्होंने बोला कि भाई इसके अंदर ना ऑयल लीकेज हो रहा है, वो चेक कर लीजिए एक बार कि कहां से जो ऑयल है वो निकल रहा है, किस कारण से ऑयल जो दिक्कत आ रही है इसके अंदर जो लीकेज हो रही थी। तो उस मैकेनिक भाई के पास जब गए तो उन्होंने नट बोल्ट टाइट कर दिया। साइड हो गई, जब वो मेरे पास आई तो मैंने उसमें देखा हेड और सिलेंडर के बीच में ना गैप होता है, तो वहां पे पूरे में बॉन्ड भर रखी थी और फिर भी बॉन्ड भरने के बाद भी उसकी जो दिक्कत थी वो बिल्कुल भी नहीं खत्म हुई। ऑयल वहां से फिर भी निकल जाता था, तो 2-3 बार जाने के बाद भी ये हाल हो रखा था। अगर ये वीडियो मेरे मैकेनिक भाई देख रहे हैं तो कम से कम इस चीज को जरूर देखें कि उसके अंदर दिक्कत क्यों आती है, किस लिए आती है। तो ऐसा काम बिल्कुल ना करके दे जिससे कि यार कस्टमर सेटिस्फाइड ना हो, बिल्कुल भी परेशान रहे बार बार। तो ऐसा काम बिल्कुल भी ना करे। उसके अंदर से लीकेज कहां से आ रही थी, क्यों आ रही थी, ये मैं आपको वीडियो में सारी बताऊंगा। तो ज्यादा देरी नहीं करता हूँ, वीडियो करते स्टार्ट। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं हमारे पास पैल्टीना 125 आ रखी है। जो इसके अंदर जो प्रॉब्लम आ रखी है वो आ रखी है लीकेज प्रॉब्लम। जो इसके जो ऑयल था जो लीकेज कर रहा था, जैसे कि आपको देख सकते हैं पैल्टीना 125 दिख रही होगी। और इसके आपको मैं दिक्कत बता दूंगा ये लीकेज कहाँ से कर रही थी। जैसे कि आपको देख सकते हैं अभी जो हमारे जो 2 होल दिख रहे हैं यहाँ पे और एक बड़ा होल दिख रहा है, मतलब 12 नंबर का है वो चूड़ी का, और यहाँ पे 8 नंबर के बोल्ट लगते हैं, मतलब इसके अंदर 10 चूड़ी के बोल्ट होते हैं। ठीक है, तो इसके अंदर जहाँ पे भाई ने कुछ दिनों पहले ना काम हुआ, इसके 10 से 12 दिन पहले, तो वहाँ पे उन्होंने जो काम कराया था इसके अंदर ना बोल्ट लगे होते हैं, लंबे लंबे बोल्ट होते हैं, मतलब कि 4-4 इंच के 2 बोल्ट होते हैं। वो बोल्ट यहाँ पे तरीके से नहीं लगा रखे थे, जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा लीकेज प्रॉब्लम और थी। और क्या दिक्कत आ रही थी उन मैकेनिक भाई ने और इसके अंदर क्या नहीं लगाया था, मैं वो भी आपको अपनी वीडियो बताऊंगा, तो आगे से बने रहे। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं जिसके अंदर जो पैकिंग है वो पैकिंग है इसके अंदर डिस्कवर 100 सीसी वाली, मतलब कि जो डिस्कवर 100 सीसी वाली जो पैकिंग है वो लगा रखे इसके अंदर, जिसके कारण जो 2 बोल्ट थे वो नहीं लग पाए थे। जो इसके अंदर जो पैकिंग लगेगी वो लगेगी पैल्टीना के नाम से, मतलब कि XCD के नाम से आप इसके अंदर पैकिंग लगा सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो 2 होल है इसके अंदर, और जो ये पैकिंग है इसके अंदर वो होल नहीं है बिल्कुल भी। तो जो बोल्ट है वो 12 नंबर का, इसके अंदर कोई 12 नंबर कोई बोल्ट का सिस्टम नहीं दे रखा जो इसके अंदर जो पैकिंग के अंदर लगेगा। जो इसकी जो ओरिजिनल पैकिंग है, जो मतलब जो इसके अंदर जो बिल्कुल परफेक्ट बैठेगी, मैं वो आपको लगा के दिखाता हूँ। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं जो इसके अंदर जो बिल्कुल बढ़िया तरीके से पैकिंग लगेगी वो इस तरीके से लगेगी पैकिंग, और वो जब बिल्कुल लगेगी ना तो वहाँ पे ऑयल लीकेज कहीं से भी नहीं होगा। देख सकते हैं अगर आप कहीं से भी एक नट छोड़ देते हैं तो वहाँ से कितना तेल बहने लग जाता है। तो इसमें तो यार गाइस उन भैया ने 2-2 बोल्ट नहीं लगा रखे थे, जिसके कारण काफ़ी ज़्यादा लीकेज प्रॉब्लम कर रही थी। मैं आपको वो भी दिखाऊंगा कि कितना ज़्यादा लीकेज प्रॉब्लम हो रखी थी। ठीक है, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर जो हेड के अंदर काफ़ी ज़्यादा जो तेल जो बह रहा था ना वो काफ़ी ज़्यादा लीकेज हो रही थी, तो दिक्कत आ रही थी उनको। जब इन्होंने बोला भाई कि कम से कम 2-3 बार गए उनकी दुकान पे, भाई बोला कि मेरी गाड़ी से लीकेज प्रॉब्लम कर रही है देख लो, तो उन्होंने साइड में से बॉन्ड भर के लगा दी। उन्होंने इस चीज़ का ध्यान दिया नहीं कि 2 बोल्ट भी अंदर लगे होते हैं, उन्होंने वो बोल्ट तो निकाल के फेंक दिए होंगे साइड में, उनको कोई मतलब ही नहीं उन बोल्टों का, तो जो इनके अंदर उन्होंने ये देखा नहीं, बस XCD के नाम से पैकिंग लगाई नहीं, उन्होंने डिस्कवर 100 सीसी नाम से पैकिंग लगा दी, पर उन्होंने लगानी चाहिए थी XCD के नाम से, जो इसके अंदर प्रॉपर इसकी पैकिंग होती है वो लगानी चाहिए थी। तो जैसे कि आप देख सकते हो इसकी ज़्यादा कितनी लीकेज प्रॉब्लम हो रही है। और जो इसकी जो हेड की टापे की रबड़ होती है, इसको हेड की टापे की रबड़ होती है, वो भी इन्होंने टूटी हुई लगा दी, तो इससे भी काफ़ी ज़्यादा जो तेल लीकेज हो रहा था। मतलब कि यार आप कोई काम कर रहे हो उसे अपनी तसल्ली से तो करके दो। जब वो आपके पास आ रहा है कम से कम 2 से 3 बार बता रहे जो भाई है मैकेनिक, ये जो भाई है हमारे पास जो ये गाड़ी लेके आए हैं, 2 से 3 बार बता रहे हैं कि मैं उनके पास गया था, उन्होंने बॉन्ड होती है सफ़ेद सफ़ेद सी वो साइड में लगा के पूरे भर के दे दी, कह रहे अब लीकेज प्रॉब्लम नहीं होगी। कम से कम 2-3 बार गया था, फिर उसके बाद भी फिर दिक्कत आ रही है। यार ऐसा काम तो मत करके दो ना, जो शिकायत वाला मौका है बिल्कुल यार 1 नंबर का काम तो दो आप करके, उनको सेटिस्फाइज तो करो। अगर ऐसा काम करके दोगे तो आपके पास दोबारा कौन जाएगा, दोबारा कोई भी नहीं जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर कितनी ज़्यादा लीकेज प्रॉब्लम कर रही है।
बिल्कुल ही ज़्यादा लीकेज प्रॉब्लम कर रही है। तो इसके अंदर कुल मिला के अब आप एक चीज़ और दिखाऊंगा मैं आपको, जो हेड के जो बोल्ट होते हैं इसके, जो हम टापा लगाते हैं, जो हेड का टापा जब हम लगाते हैं इसके अंदर, तो उसके अंदर ना 4 बोल्ट होते हैं जो बड़े थे, तो जो टापे को कवर करके थे। इसके जो अंदर जो टापे के जो बोल्ट थे वो भी नहीं लगा रखा था, इसके अंदर जो टापे का जो बोल्ट था वो भी खराब था। तो आपको देख सकते ब्रदर, मैंने इसके अंदर चूड़ी बनवा के लाया हूँ, तो इस तरीके से लगाया इसके अंदर। अब मैं इसके अंदर पैकिंग वैकिंग बढ़िया तरीके से फिट करूंगा, अच्छी तरीके से पैकिंग लगाऊंगा, उसके बाद इनकी गाड़ी को ओके करके फाइनल करके इनको दूंगा। तो आगे तो गाइस जैसे कि मैंने आपको जानकारी दी, तो आपको ये जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। ये वीडियो कैसी रही आपके लिए, ये वीडियो आपके लिए अच्छी रही या बुरी रही, या इससे मैंने कुछ गलत बताया हो या सही बताया, तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना गाइस कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। प्लीज कमेंट करके जरूर बताना इस वीडियो पे कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। ठीक है, अगर आपको ये वीडियो हमारी अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन, ताकि आपको बाइक से रिलेटेड ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलती रहे। और ऐसी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को गाइस सपोर्ट करें प्लीज। गाइस आपकी सपोर्ट की तो हमारे को जरूरत है, आप अगर हमें सपोर्ट करेंगे तो तभी तो आपके लिए ऐसी बाइक से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वीडियो लेते आएंगे लेटेस्ट। अगर आपको और भी किसी से वीडियो से रिलेटेड वीडियो चाहिए, बाइक से रिलेटेड वीडियो चाहिए, मैं कमेंट करके जो बताए, तो डिस्क्रिप्शन में अपना मेरी बहुत सारी वीडियो है, डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरी बहुत सारी वीडियो, वहां पे भी जाकर उसे चेकआउट कर सकते हैं, मेरी वीडियो को देख सकते हैं। मैं लिंक उसके वीडियो का सबके नीचे डाल दूंगा। आपको कोई भी दिक्कत परेशानी आती तो जैसे फ्रंट शोकर हो गए, एक्टिवा के शोकर रिपेयरिंग हो गए, एक्टिवा किक जाम हो गई और जुपिटर किक जाम हो गई, ऐसी काफी ज्यादा मैंने वीडियो बना रखी है। कम से कम 50 रुपए मेरी टोटल वीडियो डाल रखी है यूट्यूब के अंदर, तो आप मेरी वीडियो पर जाके गाइस देख सकते हैं। तो मुझे कमेंट करके जो बताइए कि मेरी वीडियो कैसे लगी। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस एक लाइक तो बनता ही है ना, और ऐसे सपोर्ट करते रहे प्लीज हमारे गाइस चैनल को। तो हम अपनी आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।